नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल इंडियन एग्जाम वॉरियर पर। तो आज हम पढ़ेंगे विषाणुओं द्वारा होने वाले रोग। एक ट्रिक से हम एक सब कवर करेंगे, बिल्कुल इजीली आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं विषाणुओं या वायरस द्वारा कौन कौन से रोग हो सकते हैं। गलसुआ, ट्रैकोमा, खसरा, एड्स, इन्फ्लुएंजा, रेबीज, हार्पीस, चेचक, पोलियो, छोटी माता, डेंगू ज्वार, मेनिंजाइटिस एंड हेपेटाइटिस। तो दोस्तों ये सभी रोग होते हैं विषाणु यानी वायरस के द्वारा। तो सबसे पहले हम देखते हैं गलसुआ। अब इसको याद करते हैं विष से। अब किसी बंदे ने विष पी लिया तो सबसे पहले क्या होगा, उसका गाल सूज जाएगा। क्या हो जाएगा? गाल सूज जाएगा। विष पी लिया तो, और विष पी लिया, गाल सूज जाएगा। उसके बाद फिर वो कोमा में जा सकता है या कोमा में चला जाएगा। तो क्या होगा? ट्रोकोमा। कोमा, विष पीकर कोमा में चला गया, उसके बाद गाल सूज गया, उसके बाद वो कोमा में चला गया, तो गलसुआ, ट्रैकोमा। और जब बंदा कोमा में चला गया विष पीकर, तो उसकी जान को खतरा यानी खतरा भी है। तो एक बार फिर से देख लेते हैं हम। विष पी लिया किसी बंदे ने तो उसका सबसे पहले क्या होगा? गाल सूज जाएगा। उसके बाद वो उसका चांस क्या है? वो कोमा में चला जाएगा। उसके बाद उसकी जान को खतरा है। चलिए दोस्तों, नेक्स्ट बात करते हैं हम एड्स। एड्स को हम रिलेट करेंगे डस्ट। अगर किसी बंदे को सांप ने डस्ट लिया तो उसके पूरे शरीर में क्या? विष फैल जाएगा, यानी एड्स यानी विष। तो एड्स से क्या हो जाएगा? विषाणु से होने वाली बीमारी है। तो नेक्स्ट है हमारा इन्फ्लुएंजा। इन्फ्लुएंजा को हम याद करेंगे, रिलेट करेंगे फल से। तो फल के अंदर क्या होते हैं? अगला देखते हैं रेबीज यानी बीज। तो बीज में विष भी हो सकता है या फल में विष भी हो सकता है, इसलिए उसके हर एक पीस को हमको देखकर खाना चाहिए। तो क्या हो जाएगा? हार्पीस। चलिए दोस्तों, एक बार फिर से रिवाइज करते हैं। इन्फ्लुएंजा को अपन ने किससे रिलेट किया है? फल से। तो फल कैसे हो सकते हैं? विषैले। तो उन विषैले फल हो सकते हैं, तो उनके बीज भी कैसे होंगे? फल के अंदर विषैले। और विषैले बीज या फल होंगे तो उसके हर एक पीस को हमने को क्या करना चाहिए? देखकर खाना चाहिए। तो इससे हो जाएगा आपका हार्पीस। दोस्तों ये इस चैप्टर बहुत टफ है, लेकिन आपको बहुत ही ईजिली याद हो जाएगा। आपको इससे सिंपल ट्रिक कहीं नहीं मिलने वाली। दोस्तों हम नेक्स्ट बात करते हैं चेचक। चेचक को हम रिलेट करते हैं चाचा से। चाचा का नाम है विष्णु। तो बंदा बजाता है चाचा पोलियो। चाचा पोलियो यानी चाचा रोटी पोलियो। क्यों भाई? छोटी माता को डेंगू बुखार है, यानी छोटी माता को डेंगू ज्वार है। तो चाचा रोटी पोलियो, छोटी माता को डेंगू ज्वार है। तो विष्णु चाचा बोलते हैं मैनीन, यानी मैं नहीं पोरा, क्योंकि मेरा हेपेटाइट्स है। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और हमारा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करना इंडियन एग्जाम वॉरियर पे। थैंक यू। वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक करना। अगर इस वीडियो में आपको मैंने जो बताया वो याद हुआ हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, नहीं तो आप अनसब्सक्राइब कर देना। और प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आगे मैं किस टॉपिक पर वीडियो बताऊं। जो भी आपको टॉपिक टफ लगता है उसकी मैं ऐसी शानदार ट्रिक बना के लाऊंगा। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।